नमस्कार दोस्तों, करण जॉन यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए करण जॉन यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएं हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, ये मैंने एक प्रोडक्ट फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। दोस्तों, ये मैंने अभी नहीं किया दोस्तों, बहुत समय पहले किया, लेकिन मैं इसकी अनबॉक्सिंग अभी कर रहा हूँ। तो दोस्तों, आप ये देख सकते हैं दोस्तों, ये इसमें क्या है, इसमें तो दोस्तों ये तो बिल है। दोस्तों, ये मैंने एक आई लेंस ऑर्डर किया था, जो कि टिकटॉक वीडियो बनाने के लिए काफ़ी अच्छा आता है। आप कहीं बाहर जा रहे हो तो भी दोस्तों ये आंखों में लगोगे, आपकी आंखों का कलर चेंज हो जाता है। तो दोस्तों, आपको तो नॉर्मली सबको पता ही है। और दोस्तों, ये इसके अंदर मैं भी और देख लेता हूँ, और कुछ आया है कि एक लिक्विड की बोतल आती है, लेकिन दोस्तों इसमें नहीं है। तो दोस्तों, ये हमारा है मेन प्रोडक्ट। दोस्तों, मैंने ये 2 पेयर ऑर्डर किया है, जो कि दोस्तों इसके मुझे काफ़ी सस्ता पड़ा है। दोस्तों, ये 249 में मुझे मिला है। दोस्तों, ये देख लीजिए, ये 2 कलर है और ये कंटेनर है। आफ्टर अभी हम इसे एक बार यूज़ करने के बाद हम उसमें तो नहीं रख सकते, ये उसका कंटेनर है। लेकिन दोस्तों, इसमें एक ही दिक्कत है कि इसके साथ लिक्विड नहीं आया है, जो कि हमें आफ्टर मार्केट अलग से ये लेना पड़ेगा। कोई कोई के साथ आता है, लेकिन इसके साथ नहीं आया है। दोस्तों, ये हमें मेडिकल शॉप या कोई भी कॉस्मेटिक शॉप पे मिल जाएगा। और दोस्तों, ये जो लेंस है, ये वाला ब्लू कलर वाला है। तो दोस्तों, आप देख सकते हो। दोस्तों, मैं इस वीडियो में लास्ट में आपको सैंपल भी बताऊंगा, फ़ोटो एकदम आखिरी में। और दोस्तों, ये वाला जो है, ये ब्राउन कलर में है। और दोस्तों, ये आपको कैसा लगा है दोस्तों, आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और दोस्तों सब्सक्राइब करना करें जो यूट्यूब चैनल को। जय हिंद, वंदे मातरम।